इस क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं हमें क्वाड्रेटिक इक्वेशन फाइंड करनी है और रूट्स हमें गिवन है। रूट्स क्या गिवन है? 2 + √5 और 2 - √5, मतलब अल्फा जो हमें गिवन है वो है 2 + √5 और बीटा जो है वो 2 - √5। तो देखिए जब भी हमें इक्वेशन बनानी हो क्वाड्रेटिक, तो हम देखिए इस तरह से क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाते हैं, माइनस अल्फा प्लस बीटा इंटू एक्स प्लस अल्फा इंटू बीटा बराबर 0। इस इक्वेशन में हम वैल्यूज रखते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर अल्फा की वैल्यू जो है वो दे रखी है, पहला रूट दे रखा है हमें 2 + √5 और दूसरा जो रूट दे रखा है बीटा की वैल्यू वो दे रखी है 2 - √5। तो देखिए हम यहाँ अल्फा प्लस बीटा निकालेंगे पहले केस में। ठीक है, जो होगा देखिए 2 + √5 प्लस 2 - √5, तो ये वैल्यू आ जाएगी। देखिए √5 से √5 कट जाएगा, 4 की वैल्यू आ जाएगी। फिर हमें दूसरी कंडीशन में क्या निकालनी है? अल्फा इंटू बीटा। तो अल्फा इंटू बीटा निकाल लेंगे, मतलब 2 + √5, ठीक है, इंटू 2 - √5। तो ये a + b और a - b का फॉर्मूला बन गया। तो ये हो जाएगा 4 - 5, मतलब -1। अब ये वैल्यूज हम इसमें इस इक्वेशन में पुटअप कर देंगे तो हमारी इक्वेशन मिल जाएगी क्वाड्रेटिक इक्वेशन। ये हो जाएगा x², माइनस है तो माइनस किया, अल्फा प्लस बीटा की जगह 4 रख देंगे इंटू एक्स, यहाँ पर क्या रख देंगे? अल्फा इंटू बीटा की जगह -1, तो ये हो जाएगा -1 बराबर 0। तो यही हमारी इक्वेशन हो गई, यही हमारा आंसर है। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।